करेंगे मुझे बनाम दोनों हाथ घुटने के ऊपर इस तरह से श्वास ये गले का विचलन करते हुए सांस अंदर की ओर बढ़ते हैं। थोड़ी देर सांसों को होल्ड करते हैं और फिर दायां नासिका बंद करके बायां नासिका से सांस को बाहर छोड़ते हैं। बहुत ही लाभकारी है गले संबंधी रोगों के लिए मुझे बनाम। श्वासों को रोक कर रखना है थोड़ी देर, कम से कम आधा से 1 मिनट। जितनी देर आप श्वासों को रोक कर रखते हैं आपकी इम्यूनिटी उतनी असम होती है और आपकी इम्यूनिटी जितनी असम होगी रोगों से लड़ने की क्षमता उतना अधिक होगा। करेंगे कम से कम 3 से 5 बार हृदय बनाम बहुत लाभकारी है। थायराइड, टॉन्सिल, कंट्रोल, कंठविकार, मानसिक तनाव, डिप्रेशन को दूर करता है। अनिद्रा जिनको नींद नहीं आती है उनके लिए बहुत ही लाभकारी है। जो खराटे लेते हैं उनके लिए लाभकारी है। थकापन, टुकड़ापन के प्रकोप को दूर करता है और गले संबंधी सारे रोगों के लिए बहुत ही लाभकारी है। मुझे बनाम करेंगे 4 बार और मुझे बनाम। एक बार और हृदय बनाम। ओम करें गले का मसाज। जिनको खांसी आता है ना वो जीभ को ऊपर तलवा में सटा लेंगे तो खांसी नहीं आएगा। ओह बहुत बढ़िया। चलिए